मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू यार कंप्यूटर वर्ल्ड। आज का वीडियो है Lenovo IdeaPad लैपटॉप का कीबोर्ड चेंज करने का वीडियो है। कीबोर्ड में आपके कीज काम नहीं कर रहे, टेंशन नहीं लेने का आपू ने ना। कीबोर्ड में आपके कीज डबल प्रेस हो रहे हैं, कीबोर्ड में आपके कीज मिस हो रहे हैं, कीबोर्ड काम नहीं कर रहे आपको, तो कीबोर्ड चेंज करने का पूरा टोटल प्रोसेस हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। इस वीडियो में आप बने रहिए आखिर तक, हर क्लिप आपको इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Lenovo लैपटॉप के अंदर Lenovo सीरीज में IdeaPad ऐसा लैपटॉप है जिसके अंदर फ्रंट पैनल में फिक्स रहता है कीबोर्ड। ये बहुत मुश्किल है इसको निकालना। IdeaPad लैपटॉप में फ्रंट पैनल को कीबोर्ड फिक्स रहता है। ये Lenovo सीरीज में IdeaPad वाहिद एक मॉडल है, अपना कीबोर्ड है उसको फिक्स रहता है। इसको निकालना बहुत मुश्किल है। इसको निकालने के लिए आपको बैटरी निकालना पड़ेगा, मदरबोर्ड निकालना पड़ेगा, स्पीकर्स निकालना पड़ेगा, टोटल जितना भी पार्ट है उसको पूरा डिसेंबल करके फिर कीबोर्ड को निकाल के रिसेंबल करना रहता है इसको। तो टोटल वीडियो में अपन देखेंगे। अगर इसमें ये निकालने में थोड़ा भी अगर गलती हो गई, आपको लैपटॉप डेड हो सकता है, स्क्रीन डैमेज हो सकता है, इंजस स्क्रीन भी टोटल निकाल के फिक्स करना पड़ेगा इसको। इस वीडियो में बने रहिए, टोटल आपको परफेक्ट करके बताएंगे, आखिर तक बने रहिए। न्यू टेक्नीशियंस के लिए ये वीडियो बहुत फायदेमंद है। आप घर बैठे ये वीडियो को टोटल देख के आप सीख सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप वीडियो हर चीज बताया जाएगा आपको। क्या बात है सर, क्या बात है सर।